अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। और आज मैं आया हुआ हूँ वाक पर, आप चेक कर सकते हैं। मैंने सोचा कि आज कुछ ज़मीनों वाले इसे चेक करवाता हूँ, आपके साथ शेयर करता हूँ। तो आप चेक कर सकते हैं, अभी हमारे शहर में यहाँ पर ये वाला हिस्सा थोड़ा ज़्यादा हरा भरा है, तो इस जगह पर आया हुआ हूँ। आया वाक पे था तो सोचा वीडियो भी रिकॉर्ड कर लूँगा, इस वजह से चेक कर सकते हैं यहाँ का व्यू। और मैंने कुछ क्लिप्स बनाई हुई हैं यहाँ की, जो एडिट करके मैं लगा दूंगा ऊपर, आप चेक कर सकते हैं वो, और मुझे बताना कि कैसी लग रही है एडिटिंग। और मामू वालों के पास से आए हुए मुझे 2 दिन हो चुके हैं, और वहाँ का व्यू भी आपके साथ शेयर किया था। और आप चेक कर सकते हैं गंदम अभी तैयार हो गई है, चेक कर सकते हैं। तो ये यहाँ का व्यू है। और मैंने सोचा कि आज अकेला ही चला जाता हूँ, क्योंकि मेरे दोस्त अभी घर पे नहीं थे। मैंने पूछा उनसे, घर वालों से, तो वो बोल रहे थे कि वो घर पे नहीं हैं, बाहर गए हुए हैं। तो इस वजह से मैं आज अकेला ही आया हुआ हूँ, वॉक पे आया था। तो सोचा आपके साथ कुछ व्यूज़ शेयर कर लूँ और आपको न्यू अपडेट दे दूँ। तो आप चेक कर सकते हैं, अभी मैं यहाँ पर रास्ते पे खड़ा हुआ हूँ। आगे चेक कर सकते हैं, बहुत दूर दूर तक यहाँ पर ज़मीनें हैं। ये रास्ता है बीच में से। और ये दवाइयों की बोतलें देखकर लग रहा है कि अभी इधर ज़मीनों में दवाई दी गई है। तो ये गंदी घास उग जाती है या कीड़े वगैरह लग जाते हैं ना, उनसे बचाने के लिए लगाई जाती है, आपको तो पता होगा। तो अभी मैं वॉक कर रहा था और सोचा कि आपके साथ ये व्यू शेयर कर लूँ। और इस साइड से चेक कर सकते हैं, वहाँ पर एक रास्ता मौजूद है, जो छोटा रास्ता है। और इस साइड से बड़ा सा हाईवे चेक कर सकते हैं आप। और फ्रेंड्स, कुछ टाइम से मैं कहीं बाहर गया हुआ नहीं हूँ वीडियो शूट के लिए या किसी काम के लिए, तो इस वजह से आपके साथ न्यू अपडेट्स शेयर नहीं करता और अपने ही गांव में घूमता रहता हूँ ज़्यादातर। तो जब कहीं बाहर जाऊँगा तो आपके साथ वो व्यू भी शेयर करूँगा, वहाँ का इलाका शेयर करूँगा जहाँ जाऊँगा। तो अभी तो कोई प्लान नहीं बना हुआ है हमारा, और मेरे दोस्त भी अभी बोल रहे हैं कि नहीं, ऊपर से रमज़ान भी आने वाला है, तो इस वजह से अभी घर पर ही मौजूद हैं और बाहर कोई काम है नहीं। तो देखते हैं, अगर कहीं बाहर जाने का इरादा हुआ या कोई प्लान बना तो आपके साथ वो व्यू भी शेयर करेंगे और बताएंगे कि कहाँ जाने वाले हैं। तो अभी आप चेक कर सकते हैं, मैं हाईवे के करीब आया हुआ हूँ, घर से ज़्यादा दूर हूँ।
अभी चेक कर सकते हैं आप, शाम हो रही है और सूरज भी उतरने वाला है। तो अभी मैं जाता हूँ घर। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें, और मैं मिलता हूँ कल किसी नई वीडियो में किसी नए दिन के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, अपनी दुआओं में याद रखना।